चांद के अंधेरे हिस्सों से आ रही हैं खौफनाक आवाजें। कल्पना कीजिए चांद की अंधेरी सतह जहां सूरज की रोशनी कभी नहीं पहुंचती। इसी अंधेरे में अचानक से आपको कुछ खौफनाक आवाजें सुनाई देती हैं। क्या आप डरेंगे नहीं? पिछले कुछ समय में वैज्ञानिकों ने चांद के अंधेरे हिस्सों से कुछ अजीबोगरीब आवाजें सुनी हैं। कुछ लोगों का मानना है कि ये आवाजें चांद पर मौजूद किसी खतरनाक सभ्यता का संकेत हो सकती हैं। वे कहते हैं कि यह सभ्यता चांद के अंधेरे हिस्सों में छिपी हुई है और हमसे संपर्क नहीं करना चाहती। वैज्ञानिक अभी भी इन आवाजों का सोर्स ढूंढने के लिए स्टडी कर रहे हैं। जब तक वे सच नहीं जान लेते तब तक ये आवाजें रहस्यमय बनी रहेंगी। आगे क्या होगा? वैज्ञानिक चांद के अंधेरे हिस्सों का अध्ययन करने के लिए नए मिशन भेजने की योजना बना रहे हैं। इन मिशनों का टारगेट इन आवाजों का सोर्स ढूंढना और चांद पर जीवन की पॉसिबिलिटी का पता लगाना होगा।